रात के 11 बजे थे। एक पुरानी फौजी स्कूल बस सुनसान सड़क पर धीरे धीरे चल रही थी। बस में सिर्फ एक ड्राइवर था, लेकिन उसे बार बार पीछे से बच्चों की हंसी सुनाई दे रही थी। डरते डरते उसने रियर मिरर में देखा। पीछे की सीटों पर फौजी यूनिफॉर्म पहने कुछ बच्चे चुपचाप बैठे थे। ड्राइवर ने बस रोकी और पीछे मुड़कर देखा, लेकिन सीटें खाली थीं। तभी बस के स्पीकर से आवाज आई, हम रोज इसी रास्ते पर मरने के बाद भी स्कूल जाते हैं। ड्राइवर डर कर भाग गया और कहते हैं आज भी वो फौजी स्कूल बस